अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू ऐश किचन। आज हम बनाने वाले हैं पैनकेक्स। पैनकेक्स बनाने के लिए हमें चाहिए दूध, गेहूं का आटा, शुगर पाउडर, इलायची पाउडर, बेकिंग पाउडर, घी और 3 एग्स। पहले अंडे बीट कर लें, फिर उसमें शुगर पाउडर ऐड करें। मिक्स करने के बाद इसमें दूध ऐड करें। फिर इसमें गेहूं का आटा ऐड करें। इसको कंटिन्यूसली मिक्स करें जब तक इसमें से लम्प्स पूरे चले जाए। अब इसमें बेकिंग पाउडर ऐड करें। और इसमें फिर इलायची पाउडर ऐड करें और घी। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स हो जाने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा और ये इतना स्मूथ होगा। पैन को मीडियम फ्लेम पे रख के उसमें पैनकेक बैटर डालें। उसमें बबल्स आने तक उसे पकाएं, फिर उसे पलट दें। जब तक वो फूल जाए उसे पकाएं। इसे 2 तरफ से इस तरह पकाएं। ये लीजिए, हमारे पैनकेक्स तैयार है। इसे आप ऐसे ही खा सकते हैं या फिर इसमें शहद डाल के खा सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज सब्सक्राइब, लाइक द वीडियो एंड शेयर। खुदा हाफिज।